नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और शॉर्ट वीडियो में। आज हम ये एक पोली हाउस है 2000 स्क्वायर मीटर। इसमें थोड़ा 5.5 मीटर का टॉप उड़ गया था, अंधड़ आया था, उसकी रिपेयरिंग चल रही है। वहाँ से रिपेयरिंग करी थी, मतलब 4-4 मीटर के 6 कॉलम थे वहाँ तक। उनकी रिपेयरिंग होते होते यहाँ तक आ गए। ये बचा है, इस पर स्प्रिंग मारनी है, उसके बाद फ्री। और ये हमारे सत्तू भाई जो कि ऊपर बैठे हैं, और ऊपर और है 2 आदमी, और ये जुगाड़ करके लगा रहे हैं।